Assalamu alaikum and a very good morning to all of you present and the ones watching the video online. Today I'll be starting chapter number 9 from your D2 book, Geometrical Transformation. In the previous class, we almost completed chapter number 8, which was all about congruency and similarity. So the first thing we have to discuss about this chapter, like we do for all chapter, is basically the application. अगर हम कुछ पढ़ रहे हैं तो उसका मकसद होता है, हम उनको क्यों पढ़ रहे हैं, वजह क्या है पढ़ने की, उसको हम कहाँ यूज करने वाले हैं. अगर किसी चीज़ को हम यूज ही नहीं करने वाले तो उसको हम पढ़े क्यों. सो द फर्स्ट थिंग, जियोमेट्रिकल ट्रांसफॉर्मेशन. फर्स्ट आई विल लाइक टू ब्रेक डाउन द वर्ड जियोमेट्रिकल ट्रांसफॉर्मेशन सो दैट यू गाइस कैन अंडरस्टैंड इट एंड कैन list down application of geometrical transformation. So the first thing, geometrical. When you hear this word, you understand that whatever changes will happen geometrically. Transformation basically means change. So this basically means you're changing the geometry of a specific shape. क्योंकि हमें पता है कि हम लोग हमेशा ज्योमेट्री किसके साथ करते हैं, या तो हम ज्योमेट्री करते हैं विद लाइंस, विद शेप्स, विद फिगर्स. सो दिस मीन्स दैट वी गोइंग टू चेंज द शेप्स हियर. फाइन, इसका जो सबसे बड़ी इसकी एप्लीकेशन है वो बेसिकली एस्केलेटर्स में, शॉपिंग सेंटर्स में, फिल्मिंग में, इन कंप्यूटर, बिकॉज यू आर rotating the pictures there, you're flipping the pictures there, you are whenever you're doing a research work, you're copy pasting an image there. So this is the biggest application of geometrical transformation. If you guys remember when I was doing congruency and similarity, so maine thoda sa aapko wahan pe pehle background information di thi geometrical transformation ke wale se. Maine discuss ki thi teen cheezein, if you guys remember. I spoke to you guys about rotation. The second thing was reflection. And the third thing was translation. By their names, you guys will be familiar with the meaning and you guys will know what they are. क्योंकि उनके मीनिंग से ये बात वाजे है, लेकिन ट्रांसलेशन किसी को भी आई थिंक इतना वाजे नहीं होगा. अगर हाँ किसी ने क्लास सुना होगा प्रॉपरली, देन दे विल बी एबल टू जस्ट टेल मी व्हाट ट्रांसलेशन. So first, if I just talk about rotation means कि आप किसी picture को turn कर रहे हो. अच्छा, जब आप pictures को turn करते हैं, जैसे अभी मैं आपके सामने ये picture रखी हुई, मैं अगर आपको इस picture को turn करके दिखाऊँ, so what I'll do is that मैं ये arrow click करूँगी और ये turn हो जाएगी, मैं और click करूँगी ये और turn हो जाएगी. इसे बोलते हैं rotate करना. If you guys know about this. लेकिन अगर मैं आपको बताऊं कि ट्रांसलेशन क्या है, तो मैं आपके सामने अब इस पिक्चर को कॉपी करूंगी, ठीक है, और मैं यहाँ पे आपके सामने वर्ड डॉक्यूमेंट खोल दूँ, ठीक है, वहां पे मैं ये इसको पेस्ट करूंगी और मैं इसको रिफ्लेक्ट करके दिखाऊंगी आपको. So let's see what basically reflection is. So let me wait for the word document to open. हमने भी बात की, what is rotation? Rotation is basically turning a picture. Reflection basically flipping होती है. जब आप खड़े होते हैं शीशे के सामने, तो वहाँ पे आप अपना reflection देखते हो. When you're standing in front of the camera, you're actually seeing your reflection there. So here I will show you guys how
reflection basically occurs. So here is the image. Now I'm going to reflect it. So let me click on it. अच्छा यहाँ पे आपके पास कुछ options होंगे. So I'm going to the options where you can see the word align. Fine. जब मैं यहाँ पे word rotate का क्लिक करूंगी तो यहाँ पे देखो एक और word आएगा जिससे बोलेंगे एक तो कुछ तो rotate की options है. You guys can rotate 90 degree right or 90 degree left. अभी हम बात करेंगे basically degrees में जब बात करें ना normally when we are rotating we don't consider degrees, we don't consider measurements. But when we rotate in maths we are actually measuring the rotation in degrees. Mostly we are rotating at 90 degree right or left. The second word यहाँ पे वो है flip. Flip जो है बेसिकली ये वो मीनिंग है जो भी हम देख लेते हैं इसको बोल रहे थे रिफ्लेक्शन. रिफ्लेक्शन का वर्ड हो या फ्लिप का वर्ड हो इट्स एक्चुअली द सेम. इफ आई फ्लिप इट वर्टिकल माय इमेज विल लुक समथिंग लाइक दिस. पहले क्या थी अगर मैं इसको दोबारा से इसको अंडू करके दिखाऊं. सो अर्लियर माय इमेज वाज अपराइट बट आफ्टर फ्लिपिंग इट vertically, the upper part came downwards. And if I just undo it again, then if I flip it horizontally, देखिए ये हिस्सा अगर पहले इस image को properly देख, the written part is over here and the escalator is shown over here. But as soon as I flip it horizontally, what happens is that the escalator goes that way and the geometrical transformation thing comes this way. So this is nothing but reflection. Fine. Now I'll talk about third thing, which is translation. What is translation actually? Translation is nothing but increasing the size. Let's suppose I'll make it a bit smaller. Fine. Now let's suppose I have this image and I'm going to increase it in size. Let's suppose this was our original image. मैं इसको तो छोटा कर दूँ. But the concept is something regarding this itself. So what I have done is that I have decreased this image in size. This is also an example of translation. When you decrease an image of a size from a larger image size. एक आपके पास सबसे बहुत बड़ी इमेज थी. आपने जब उस इमेज को छोटा किया दैट इज ऑल्सो एन एग्जाम्पल ऑफ ट्रांसलेशन. सेकेंड एग्जाम्पल ट्रांसलेशन इज वेन यू हैव अ स्मॉलर इमेज एंड देन यू एनलार्ज इट. जब आप इसको बड़ा करते हो यही सिनेरियो हम लोगों ने सिमिलैरिटी में भी पढ़ा था कि आपके पास एक स्मॉल ट्राइंगल है और आपके पास एक बड़ा ट्राइंगल है. वो दो ट्राइंगल्स आपस में सिमिलर है इफ द एंगल्स आर द सेम but the ratios of this side of the same. So what happens actually over here is that कि हम कुछ number in तमाम side से multiply कर देते हैं. तो ये हमारे पास एक image बड़ी हो जाती है. हम ये काम बहुत आसानी से अपनी life में कर रहे होते हैं लेकिन ये याद रहे हम क्यों कर रहे हैं. अगर हमें इतनी आसानी से ये काम हो रहा है हमारे आस पास rotate भी कर पा रहे हैं reflect भी कर पा रहे हैं तो हम basically कर क्यों रहे हैं. The purpose ये होता है कि जब लोग constructions कर रहे होते हैं तो उनको हर चीज हर मेजरमेंट लेनी होती है. लेट्स सपोज अगर आप बात करें रेलवे स्टेशन की तो वहां पर जो लाइंस होती है रेलवे लाइंस होती है गर्मी में वो लाइंस फैल जाती है. फिर हमने पढ़ा है साइंस में कि क्या होता है मेटल क्या करता है एक्सपैंड हो जाता है. एंड इफ व्हाट हैपेंस इन कोल्ड वेदर दैट रेलवे लाइन श्रिंक्स. तो वो जो एक्सपैंड होती है गर्मी में वही वापस अपनी हालत में आ जाती है सर्दी में. तो जब वो कंस्ट्रक्शन कर रहे होते हैं तो उनको उस हिसाब से कंस्ट्रक्शन करनी होती है कि अगर ये एक्सपैंड भी हो जाए
हमारी ट्रेन को मसला ना हो। दूसरी एग्जाम्पल जो होती है हमारी, जो होती है ब्रिजेस होती है, आपने किसी पिक्चर देखी भी होगी अपनी बुक के अंदर, जो ये ब्रिज बनाते हैं और जो ब्रिज ऑटोमेटिकली बंद हो जाती है रात के टाइम, समंदर के ऊपर जो ब्रिजेस बनाते हैं तो क्या होता है, जो उनकी ज्वाइनिंग पार्ट होती है ना वो भी मेटल से बनी हुई होती है। हमें पता है कि वहाँ पे सनलाइट रेगुलरली जा रही होती है। मेटल एक्सपैंड इन कोल्ड वेदर, सो व्हाट हैपेंस दैट इन द हॉट वेदर दोस लाइनिंग्स ऑन द ब्रिज एक्चुअली एक्सपैंड। जो वो एक्सपैंड हो जाती है तो फिर क्या होता है, फिर वो फैल जाती है, उनके दरमियान स्पेसेस आ जाती हैं। फाइन, ये कभी कभी हो जाता है कि वो आपस में जॉइन हो जाती है अगर हम उसको प्रॉपरली कंस्ट्रक्ट ना करें तो। एंड इफ आई लुक इनटू टू दोस लाइनिंग्स इन द कोल्ड वेदर, दे आर जस्ट नॉर्मल, दे शेप देमसेल्व्स। तो जो आर्किटेक्ट होते हैं उनको कंस्ट्रक्शंस करते हुए ये तमाम चीजें देखनी होती है, उनको रिकॉर्ड करना होता है कि बेसिकली अगर ये एक्सपैंड होगा भी तो कितना एक्सपैंड होगा, ताकि वो उतना फासला रख सके सो दैट ये मेटल आपस में ज्वाइन ना हो। आपने ये एक्सपेरिमेंट देखा हुआ, जो लोग पहिए लगाते हैं नाई में, तो क्या करते हैं, पहले रोड को गर्म कर देते हैं और बाहर वाले व्हील को भी गर्म कर देते हैं। इससे क्या होता है, जब वो अटकाते हैं ना उस व्हील, उस रॉड के ऊपर व्हील जब लगाते हैं ना, तो जब वो मेटल ठंडा हो जाता है ना, फिर वो मेटल उतरता नहीं है। लेकिन अगर उसको ऐसे हरा दें तो कुछ दिनों के बाद मेटल उतर जाएगा। आपके दरवाजे के ऊपर जो नॉब्स भी लगे हुए उनका काम भी ऐसे होता है। तो अगर आर्किटेक्ट को पता नहीं होगा कि कोई चीज कितनी एक्सपैंड करेगी तो वो चीजें बना ही नहीं पाएगी। आपके दरवाजों के अंदर भी जो लगे हुए हिंजेस लगे हुए तो वो भी एक्सपैंड होते गर्मी से। सो इफ द आर्किटेक्ट्स डोंट हैव अ रिकॉर्ड अबाउट देम, दे विल नॉट बी एबल टू मेक गुड अप्लायंसेस फॉर अस। फाइन, इसका एप्लीकेशन एक ये भी था। सो आई होप इट वॉज क्लियर टू यू वाई वी आर डूइंग ज्योमेट्रिकल ट्रांसफॉर्मेशन। सो लेट्स मूव ऑन। फर्स्ट पार्ट ऑफ ज्योमेट्रिकल ट्रांसफॉर्मेशन और द फर्स्ट टाइप ऑफ ज्योमेट्रिकल ट्रांसफॉर्मेशन इज रिफ्लेक्शन। आई होप कि आपको आइडिया हो गया कि रिफ्लेक्शन बेसिकली होता है क्या, कि जब हम किसी चीज को रिफ्लेक्ट करवा देते हैं, उसको ऑपोजिट कर देते हैं। सो हियर यू कैन सी इन द डायग्राम दैट एन ट्राइंगल इज गिवन टू यू। द ट्राइंगल इज बेसिकली इन द फिगर 9.1 शोज द ट्राइंगल ए बी सी गोइंग अंडर गोइंग रिफ्लेक्शन इन द लाइन x is equals to 3। इस बात को मैं अभी एक्सप्लेन करूंगी, सो डोंट वरी अबाउट इट, जस्ट आई एम रीडिंग व्हाट इज हैपनिंग ओवर हियर। इन द लाइन x is equals to 3 टू प्रोड्यूस द इमेज a डैश b डैश c डैश। तुम्हारे पास जो ओरिजिनल ट्राइंगल था वो था ए बी, सॉरी इट्स हियर, आई एम सॉरी अबाउट इट, द रियल ट्राइंगल वाज हियर ए बी एंड इट वाज सी। So then what happened is that this was reflected, this is the reflection of this triangle. Triangle ABC ka jo reflection hai, wo triangle A dash, B dash aur C dash. Achha, beech pe ek line hai. Wo line hai x is equals to 3. Wo agar dekha jaye to wo bilkul x pe 3 ek line draw ki gayi hai. इसको बोलते हैं मिरर लाइन, यानी वो लाइन जिसके बियॉन्ड कोई भी पिक्चर रिफ्लेक्ट की जाए, इसको हम आगे भी पढ़ेंगे, कॉल इट मिरर लाइन। फाइन, अच्छा यहाँ पे मैं चीज सबको दिखा दूं वो ये है कि इस मिरर लाइन के ही मुताबिक रिफ्लेक्शन करवाई जाती है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें पॉइंट सी, तो ये पॉइंट सी बिल्कुल यहाँ पे ही इसी पॉइंट पे था, तो उन्होंने वहां पे भी पॉइंट सी डैश भी वही रखा है। अगर हम देखें पॉइंट ए, तो पॉइंट ए जो था मिरर लाइन के दो बॉक्सेस के बाद था, तो इस साइड पे भी इस पॉइंट ए को दो बॉक्सेस के बाद रखा गया। अब पॉइंट बी उन्होंने कैसे किया इसको मेजर, उन्होंने क्या मिरर लाइन के ये 1 2 3 4 बेसिकली कह ले के 3.5 बॉक्सेस अवे था, तो उन्होंने वैसे काम किया, सो 1 2 3.5। देन दे मेजर द वाई एक्सिस, दे सेड दैट इट वाज समवेयर हियर, तो उन्होंने भी उसको ही मेजर करते हुए वहीं पे ही पॉइंट बी बनाया। फाइन,
after point C, you know, it was on the mirror line itself. In this way, they have constructed a reflection image. लेकिन इसको हम आगे करने पड़ेंगे कि बेसिकली रिफ्लेक्शन कैसे बनाते हैं। तो फर्स्ट वी विल बी रीडिंग सम इम्पोर्टेंट रूल्स ऑफ रिफ्लेक्शन। फर्स्ट इज अ रिफ्लेक्शन इज डिफाइंड बाय इट्स एक्सिस ऑफ रिफ्लेक्शन। एक्सिस ऑफ रिफ्लेक्शन या लाइन ऑफ रिफ्लेक्शन बेसिकली मिरर लाइन है जिसके बियॉन्ड कोई भी रिफ्लेक्शन होती है। जैसे आपको मैंने बताया हियर एक्स इज इक्वल टू 3 इज योर मिरर लाइन। याद रहे इसके में दो दो नाम पड़े, एक है एक्सिस ऑफ रिफ्लेक्शन और एक है लाइन ऑफ रिफ्लेक्शन। सेकेंड, इन द फिगर 9.1 ट्राइंगल ए बी सी read in anti-clockwise direction when undergoes reflection becomes a dash b dash c dash read in clockwise direction. अब हमें ये बात समझ नहीं है कि basically anti-clockwise direction क्या होता है और ये clockwise direction क्या होता है। अगर मैं कोई चीज turn करूँ इस direction, let's suppose मेरे पास एक box है और उसको मैंने उसपे 1 लिखा हुआ है, तो जब मैं इसको टर्न करूंगी इस डायरेक्शन में तो क्या हो जाएगा? इट विल लुक समथिंग लाइक दिस। सो व्हेन आई टर्न समथिंग टुवर्ड्स माय लेफ्ट टुवर्ड्स माय राइट डाउनवर्ड्स वी कॉल इट क्लॉकवाइज डायरेक्शन, यानी वो डायरेक्शन जिसके मुताबिक हमारी क्लॉक चलती है। ये बात याद रखें, इफ यू टर्न समथिंग टुवर्ड्स द राइट दैट इज द क्लॉकवाइज डायरेक्शन, फाइन। बट इफ द ऑपोजिट हैपेंस, एक बॉक्स था उस पर 1 लिखा हुआ था एंड आई एम गोइंग टू टर्न इट दैट वे, आई विल रिजल्ट इन द सेम बॉक्स अगेन बट this time we are following the anti clockwise direction. So if you go to turn something towards the left hand side we call it anti clockwise direction. So if I see triangle abc unhone ek agar pointed part dekhe ye pointed part hai, so we call it, we say that our triangle ABC was in an anti-clockwise direction. But when it undergoes reflection, देखो pointed part हम basically जब हम पता लगाते हैं कि ये anti-clockwise है या clockwise है, अगर हमें कोई भी shape को अगर turn करना है तो हम किसको देखते हैं? We basically look at the pointed part. This. So if I see the pointed part, it is on the mirror line, and it is. It is basically showing us that's on the left hand side, and if I turn it towards the left, I know that I'm going to follow the anti-clockwise. But when I reflect it, now the pointed part is towards the right hand side. So we say that now it's in the clockwise direction. Fine. I hope this part is clear to you. Now the second point is. The sense is reversed. We say the reflection does not preserve orientation. जब हम बोलते हैं अगर देखा जाए तो ऊपर एक हमारे पास जो पिक्चर थी इट वॉज इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, बट वेन इट अंडरगो रिफ्लेक्शन इट चेंज इन टू अ क्लॉकवाइज डायरेक्शन। सो वी से दैट अगर देखा जाए, मुझे आपको देख के बताए क्या इसकी ओरिएंटेशन और इसकी ओरिएंटेशन सेम है? ओरिएंटेशन से मुराद क्या ये दोनों इस वक्त सेम डायरेक्शन में है? क्या ये दोनों इमेजेस आपस में सेम तरीके से लग रहे हैं आपको या सेम कहने के लेआउट में है? नो, ओरिएंटेशन बेसिकली होता है कि अगर मैं बात करूं, अगर आपने डॉक्यूमेंट में देखा होगा आप लोग बेसिकली टाइप करते हैं पोर्ट्रेट में,
अगर देखा जाए, अगर एक ट्राइंगल इस फॉर्मेट में है तो दूसरा ट्राइंगल भी इसी फॉर्मेट में होना चाहिए, लेकिन अगर देखा जाए तो एक ट्राइंगल का तो पॉइंटेड पार्ट यहाँ पे और दूसरे ट्राइंगल का यहाँ पे, तो इनकी ओरिएंटेशन प्रिजर्व्ड नहीं होती। जो हमारे पास दूसरा पॉइंट है वो ये है, अंडर द रिफ्लेक्शन द शेप एंड द साइज ऑफ एन इमेज इज एग्जैक्टली द सेम एज इट्स ओरिजिनल फिगर। हमें ये बात पता है कि यहाँ पे ओरिएंटेशन प्रिजर्व नहीं है, लेकिन यहाँ पे एक चीज प्रिजर्व है, वो ये है कि इसकी पहली बात तो शेप, शेप इज प्रिजर्व, जो शेप इसकी है वही शेप इसकी है, इसका साइज भी प्रिजर्व है, जो साइज इसका है वो साइज इसका है, जो इसके एंगल्स है वही इसके एंगल्स है। सो वी से दैट शेप एंड साइज आर एग्जैक्टली द सेम। और हमने ये बात पढ़ी थी चैप्टर नंबर 1 में कि अगर दो फिगर्स की साइज और एंगल्स और शेप सेम हो तो हम क्या कहेंगे कि ट्राइंगल आपस में क्या होंगे, कॉन्ग्रुएंट होंगे। सो वी से दैट ट्राइंगल ए बी सी इज कॉन्ग्रुएंट टू ट्राइंगल ए डैश बी डैश एंड सी डैश। अच्छा, आपने ये बात आगे पढ़ेंगे इंशाल्लाह व्हेन यू विल डू केमिस्ट्री, जब आप मॉलिक्यूल्स को पढ़ेंगे डिटेल में, तो हमारे पास मॉलिक्यूल्स भी ट्रांसफॉर्मेशन करते हैं, तो यहाँ पे बोलेंगे आइसोमेट्रिक ट्रांसफॉर्मेशन, यानी वो ट्रांसफॉर्मेशन जिसमें शेप भी सेम है और उनके एंगल्स भी सेम है, उनके वर्टेक्स भी सेम है, सिर्फ और सिर्फ उनकी ओरिएंटेशन चेंज हुई है। अगर मैं आपको एग्जांपल दूं आपके केमिस्ट्री में, अगर एक मॉलिक्यूल कार्बन का है, हाइड्रोजन वो है, उसके साथ कनेक्टेड एक और उसके साथ हाइड्रोजन है, जिसको हम लोग चेंज कर देते हैं OH। वैसे मैं एग्जांपल दे रही हूँ, मैं कोई एक्यूरेट डायग्राम की बात नहीं कर रही हूँ, तो मैं आपको पता चाह रही हूँ बेसिकली ये होता क्या है, आपके केमिस्ट्री में इसका कहाँ इसका एप्लीकेशन है। लेट्स मेक इट CH2। Let's make it CH2. जब ये चेंज करेगा और पीछे देखो कर देंगे बेसिकली CH2. अगर मैं इसको चेंज इसको अगर मैं ट्रांसफॉर्म करना चाहूँ आइसोमेट्रिक, तो बेसिकली क्या होगा, ये भी फ्लिप हो जाएगा। कैसे फ्लिप होगा, मैं दोबारा से ये ड्रॉ कर रही हूँ, CH जो यहाँ पे होगा अब वो यहाँ पे आ जाएगा मिरर इमेज के थ्रू हम करेंगे। तो मिरर इमेज करते हैं, और जो अब यहाँ पे था वो बेसिकली कहाँ आ जाएगा, वो इस तरफ आ जाएगा। इसे बोलते हैं आइसोमेट्रिकली ट्रांसफॉर्म मॉलिक्यूल और यू कैन से कंपाउंड्स और स्ट्रक्चर्स। केमिस्ट्री में इसका बहुत बड़ा एप्लीकेशन है, आप इंशाल्लाह जब पढ़ेंगे आगे तो बेसिकली ये मेन आपका टॉपिक होगा, लेकिन अभी तक के लिए इतना आई थिंक दिस कैन बी दिस इज एबल टू क्लैरिफाई योर डाउट्स इफ एनी नाउ। अच्छा, मैं इस पॉइंट को भी स्किप करूंगी क्योंकि पॉइंट आपको रिक्वायर्ड नहीं है, और थोड़ा सा मैं आगे बढ़ूंगी। I hope anti-clockwise and clockwise is clear to everybody here. No one has doubt about it. Now, any point on the mirror line undergoes no change. कोई भी point अगर mirror line पे हो, अगर कोई point mirror line पे होता है, तो उसमें कुछ भी change नहीं होता। We say that these points are invariant. Invariant मतलब जो चीज चेंज नहीं हो। In the case of the figure 9.1, C is the only invariant point on a point that does not undergo any change in transformation. अगर हम डायग्राम को दोबारा से देखें, वो कह रहे हैं कि वो कोई भी पॉइंट हो जो कि हमारे पास बेसिकली
कोई भी पॉइंट जो हमारे पास इस लाइन पे हो, जो हमारी मिरर लाइन है, तो कह रहे कि वो पॉइंट कभी चेंज नहीं होगा। अगर देखा जाए तो यहाँ पे सिर्फ एक ही पॉइंट है जो इस मिरर लाइन पे लाई कर रहा है, वो है पॉइंट सी। हमने यहाँ पे वो बात देखी कि ये चेंज भी नहीं हुआ। देन आई होप इट्स क्लियर टू एवरीबडी एंड नो वन हैज डाउट इन दिस एक्सप्लेनेशन। देन द लास्ट पॉइंट इज सो हियर फ्रॉम थ्री वी नो दैट द लाइन ऑफ रिफ्लेक्शन पासिस थ्रू द मिड पॉइंट फॉर्म्ड बाय द लाइन सेगमेंट ए ए एंड बी बी। सो हियर ए एंड ए डैश एंड बी डैश। We can obtain the coordinates of the midpoint from observation using geometrical construction to locate the perpendicular bisector or by using a formula. अच्छा यहाँ पे तो किसी मुश्किल बात करती है। तो basically अब मैं यहाँ पे बात करूँगी point number three. The line of reflection is the perpendicular bisector of the line joining any point and its image. The perpendicular bisector basically क्या होता है? कि हमारे पास एक लाइन है, हमारे पास लेट्स सपोज कि एक लाइन है लेट्स सपोज वी हैव अ लाइन ए बी फाइन। परपेंडिकुलर मतलब होता है कि वो लाइन जो बिल्कुल उसके 90 डिग्री हो। मतलब अगर ये एक लाइन है तो ये लाइन जो है इसके बिल्कुल परपेंडिकुलर, यानी वो लाइन जो दूसरी लाइन पे 90 डिग्री का एंगल बना। अब हम क्या करेंगे, लेट्स सपोज ये पॉइंट ए है एंड लेट्स सपोज ये पॉइंट बी है। सो व्हाट आई विल डू इज दैट मैं कंपास लूंगी, ठीक है, मैं इसकी लेंथ मेजर करूंगी और मैं उसका जो रेडियस होगा वो इसका हाफ रखूंगी। लेट्स सपोज अगर ये 10 सेंटीमीटर है तो मैं उस कंपास को स्केल पर रख के 5 सेंटीमीटर मेजर करूंगी। पहले मैं उसको इस पॉइंट पर रखूंगी और एक आर्क यहाँ बनाऊंगी, फिर मैं उसको इस पॉइंट पर रखकर एक आर्क लेट्स सपोज यहाँ बनाऊंगी, ठीक। देन आई विल कीप द सेम कंपास हियर विदाउट चेंजिंग एनी लेंथ हियर। देन आई विल मेक वन आर्क हियर and one arc here. Then I'll take a scale and I'll join these two points and I will have to get a perpendicular bisector. Basically perpendicular nahi hai, lekin agar main isko draw karun properly, if I try to do it again, लेट्स सपोज अगर हमारे पास ये आर्क बन रही है सो दिस इज यू कैन से समवट परपेंडिकुलर। इस तरह की जो लाइन होगी दैट इज बेसिकली परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। I think writing is more easy than drawing it here. So let me try it again. So if you see here, if you measure the angle between this line and this line, you can find an angle of 90 degree here. So such lines is called perpendicular bisector. When I'm saying baat kahi wahi kahi hai ki line of reflection is the perpendicular bisector of the line joining any point and its image. तो वो जिन लाइन को ज्वाइन करने की बात कर रहे हैं वो बेसिकली बात कर रहे हैं बेसिकली वो बात कर रहे हैं पॉइंट ए एंड पॉइंट ए पॉइंट ए एंड पॉइंट ए डैश पॉइंट सी एंड पॉइंट सी डैश पॉइंट बी एंड पॉइंट बी डैश। सो लेट मी ज्वाइन दिस टू पॉइंट्स फर्स्ट। This is my point A and point A dash. Then
point B and point B dash. Point C ka to baad mein sakte because they're on the same face. And if I make a mirror line, so this is our mirror line actually. तो अगर देखा जाए तो ये मिरर लाइन जो है ना बेसिकली परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है. दिस इज एक्चुअली द परपेंडिकुलर बाइसेक्टर. और अगर देखा जाए तो ये बिल्कुल मिडल में. अगर अब हम जाके इसको रीड करें नीचे, सो व्हाट आई कैन रीड इज दैट आई होप इट विल बी इजियर टू अंडरस्टैंड नाउ. That any the line of reflection is the perpendicular bisector of the line joining any point. Yani jo aapki jo line na thi na x is equals to 3, jo aapki mirror line thi, wo aapke agar aap tamam points ko a aur a dash, b aur b dash, c aur c dash aap join kare, to wo jo line na thi na x is equals to 3, wo aapki un line ka perpendicular bisector tha. So if I read the last line, we know that the line of reflection passes through the midpoint. हमें ये बात पता है कि ये line of reflection कहाँ से pass करती है? Midpoint से pass करती है, formed by the line segments A and A dash, B and B dash. तो जो line of जो line थी ना mirror line, जो कि pass कर रही थी ऊपर, अगर हम देखें, अगर हम उसको वापस ऊपर लेके जाएं. तो जो लाइन आप देख रहे थे ना पास करते हुए, बेसिकली ये लाइन बी एंड बी डैश और लाइन ए और ए डैश की जो है मिड पॉइंट है. अगर देखा जाए तो बिल्कुल ये सेंटर से पास कर रही है. दो बातें, ये लाइन जो है परपेंडिकुलर बाइसेक्टर भी है इन दोनों लाइंस के, जो लाइन सेगमेंट दोनों के लंबे बने थे उनका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर भी है. और दूसरा, ये जो है पास कर रही है मिडल में से. दिस इज द मिड पॉइंट.